नमस्कार दोस्तों, देखिए अगर आपके पास ये फिलिप्स का ट्रिमर है और ये अटक रहा है, जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो ये अटकता है, इसकी ब्लेड्स अगर अटकती हैं तो इसका एक मैंने बहुत ही शानदार उपाय निकाला है जिससे आप इसको सही कर सकते हैं। तो आपको इसको खोलना है और देखिए खोलने पे ये निकलेगा और ये एक ऐसी चीज़ है जिसको आप धो नहीं सकते हो और सभी लोग जो भी YouTube में वीडियोस अवेलेबल हैं उसमें आपको यही बताता है कि इसको खोलना पड़ेगा, इसको खोलना पड़ेगा, फिर इसकी सफाई की जाएगी, इस तरीके से इसको सही करने को बोलता है। लेकिन मैंने इसका एक दूसरा उपाय निकाला है, क्योंकि अगर मैं इसको खोल लूँगा तो मुझे नहीं लगता कि मैं इसको फिर से फिट कर पाऊँगा और मेरा ये ट्रिमर बर्बाद हो जाएगा। तो इसका उपाय मैंने ये निकाला है। उसके लिए आपको लेना है एक नारियल की बोतल, एक छोटा सा ब्रश। नारियल की बोतल में आपको हल्का सा तेल लेना है। ये मैंने तेल ले लिया और यहाँ से मैंने तेल लगाया और ये देखिए, पहली बात तो ये दोनों ब्लेड्स हैं, इनके बीच में आप तेल लगा दीजिए, ठीक है। और फिर देखिए दूसरी जो चीज़ है, एक यहाँ पे इस जगह ध्यान से दिखाइए कैमरामैन, इस जगह आप देखिए यहाँ पर भी रगड़ हो रही है, दोनों जगह यहाँ पर आप लगा दीजिए, ठीक है। अब अच्छे से इसको ऐसा कीजिए ताकि अच्छे से ऑयलिंग हो जाए। हम इसको वापस लगाएंगे। ये देखिए, अब मेरे ख्याल से बढ़िया काम करेगा। देखिए, वाह। सभी लोगों से आग्रह है कि वो जो YouTube में दूसरे वीडियोस दिखाए जा रहे हैं जिसमें पूरा खोला जा रहा है उसका यूज़ ना करें, इस वीडियो का यूज़ करें और देखिए आपका तो ट्रिमर जो है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चलेगा। धन्यवाद।